अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हसीन बर्ड्स गैलरी। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। अच्छा जी दोस्तों, मैं अभी छत पे आया था। ये जी हमारे अड्डे पे किसी का आगे कबूतर बैठा है, बड़े मज़े से बच्चा लग रहा है। और मैं जाता हूँ अभी जाल के अंदर ज़रा कबूतर चढ़ाता हूँ पहले जाके, ताकि ज़रा कबूतर ज़रा जाल के अंदर जाएंगे तो वो उड़ने के कम चांस होंगे। ये जी मैं इनको पहले भेजता हूँ जाल के अंदर। ये जी हमारा टेडी कबूतर भी आपको नज़र आ गया होगा। इनको पहले भेजता हूँ जाल के अंदर। मजे से जाओ जी, जाल में जल्दी करो। ये जी चले गए सारे जाल के अंदर। ये चेक करें जी। अच्छा जी दोस्तों, ये देखें जी बैठा हुआ मजे से कबूतर। और अभी मैं इनको पकड़ने की भी ट्राई करता हूँ। पहले कैमरा इधर लगा है, पहले इधर से पट्टी पकड़ लेता हूँ। एक मादी है ये हमारी है, इसको निकालता हूँ ताकि ना इसको देख के अगर नीचे उतरता है तो इसको नीचे देख के नीचे उतर आए। ये जी मैंने मादी निकाली और ये तो नीचे बैठ गई है। इसे ऊपर जाल में बैठाता हूँ। चल जाए ऊपर बैठ। नहीं जी दोस्तों, ये भी ऊपर जाए बैठ गई है। और अभी इस कबूतर को पकड़ने की ट्राई करते हैं, अड्डा नीचे उतारते हैं और आपसे शेयर भी करते हैं किस तरीके से मैं कबूतर को नीचे भी उतारता हूँ। कैमरा स्टैंड पर लगा लिया था और क्या कहते हैं, इसको मैं पकड़ने की ट्राई कर रहा हूँ। ज़्यादा रस्सी खोलने लगा अड्डे की और इसको आराम से मैं नीचे ला रहा हूँ। डर रही थी, काफ़ी थी, लेकिन फिर भी मैं लाई जा रहा हूँ। अगर थोड़ा सा कुछ गलती करता ना, ये इसने उड़ के चले जाना है, लेकिन फिर भी आराम से मैं ले आया नीचे। कबूतरी काफ़ी डर रही है तो, और ये उड़ गया आगे नीचे जाल के ऊपर मज़े से। अब यहाँ से आगे कंटिन्यू करते जी। तो दोस्तों, ये जी कबूतरी है या पट्टी है जो भी है, यहाँ पे आगे बैठ गई है और मुझे तो रात रही भी लग रही है। अब पता नहीं क्या सीन है, हाथ में आएगी तभी पता चलेगा। और इसको मैं दाने की ट्राई करता हूँ, अगर दाने पे आती है तो दाने पे पकड़ लेते हैं, नहीं तो ऑयल की मदद से इस तरह के अंदर करते हैं। ये यहाँ से मैं दाने लेता हूँ, जाकर फिर जाल के अंदर डालता हूँ। ये जी मैंने दाना डाल दिए, देखते हैं दाने पे आती है या नहीं। अगर तो दाने पे आ जाती है फिर तो बड़ा बेस्ट है। नहीं जी दोस्तों, ये सीधा ही तपे पे आ गई, लेकिन उस टाइम मैंने रस्सी नहीं पकड़ी हुई थी। ये मेरे से गलती हो गई, अगर ये रस्सी पकड़ी होती है अभी तक अंदर हो गई। ये जी आगे ऊपर जाल के ऊपर घूमने लगी मज़े से फुल टाइम पकड़ने। मुझे लगता है ये पक्की रात रही हुई पट्टियाँ इसे अंदर करते हैं। ये तो इस तरह जाल के ऊपर घूम रही है जैसे लगता है इसका अपना ही घर हो, लेकिन ये मेरी नहीं है कबूतरी, ये किसी बाहर की आई हुई है। इसने अभी महल की मदद से इसे अंदर करता हूँ, अगर मेरे से जाती है तो बड़ी मुश्किल से किस टाइम की मैंने वीडियो स्टॉप की, इसने मुझे बड़ा तंग कर रखा हुआ था। और ये अभी आ गई तपे पे, ओए होए, अभी बिल्कुल अंदर जाने ही वाली थी, बस मैंने लापरवाही की जिसकी वजह से निकल गई है। नहीं जी दोस्तों, ये मैं दोबारा करने लगा हूँ एल की मदद से। अभी ये आ गई और अभी इसको ये अंदर फेंकते हैं। ये आ गई है जी अंदर, बड़ी मुश्किल से आता है। मैंने वीडियो काफ़ी टाइम से स्टॉप की हुई थी। ये जी पट्टी पकड़ ली है जी, पता नहीं किसकी है, बड़ी अच्छी है, 7 कली की पट्टी थी। ये इसका शौक करें, हाथ में भी पकड़ के इसका शौक करवाते हैं जी। इसका पहले इस तरह देख लेना है जी दोस्तों। ये पट्टी पकड़ी है जी, इसका आइज़ का भी आपको शौक करवाते हैं। ये जी इसकी आइज़ है, आँखें तो माशाल्लाह से अच्छी लग रही हैं। आपने भी कमेंट में लाज़िम बताना है कैसी है। बाकी ये इसका पर है, पर भी अच्छा ही है, गुजारे के लायक है। ये चेक करें ना, पता नहीं तीसरी 8वीं कली की है शायद। और ये इसकी टेल आ गई बिल्कुल बंद। टेल तो काफ़ी अच्छी है, मुझे टेल बड़ी अच्छी लगी है। और ये इसके पंजे आ गए।
पंजे भी आपने देख लिए। बाकी वीडियो को आपने लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी कर देना है ताकि आपको नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। बाकी जिसकी भी पटी हुई उसको मिल जाएगी जी। अगर कोई ना मालिक निकले तो खुद ही इसे आज़ाद कर देंगे, बाहर उड़ाए छोड़ेंगे। बाकी आपने कमेंट में लाजमी बताना है ये पटी कैसी है। तब तक के लिए आदाब।